अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। आज आपके लिए लेकर आए हैं MF 240 फॉर सेल। इधर रिव्यू कराने हैं तो मालका ने फ़ोन नंबर ही देने हैं तो उनकी कीमत ही दसने हैं जी। मॉडल 2007 है जी। कंडीशन थोड़ी अक्खीं सामने पई है। चेसी रंग वेख सकते हो, चंगा पिया जी। बाकी हिस्सा वगैरह वेख लाया जी। गेयर हिस्सा बिल्कुल बेआवाज़ है जी। ते टायरां दी कंडीशन है, टायरां दी कंडीशन चंगी पई है। ते रैम साफ सुथरे में कोई वेल्ड वगैरह नहीं है। ओरिजिनल पैन कोई पेंट वगैरह नहीं किए गए। घर दी चली है गड्डी है, कोई किराए वगैरह का काम नहीं किया, अपनी वाई आई हुई गड्ढते रहे तो साफ सुथरी गड्डी है। अंदर माड़ी गार्डन का रंग वेख लिया जी। सारी माड़ी गार्डन का रंग वेख सकते हो जी। साफ सुथरे पैंट आप बना लवे कितने पैंट पहन जी। टायर वेख सकते हो जी, फ्रंट टायर किदां दे पैन ते रेम गोडे शोडे वेख ले, पल्ले वगैरह इधर ला के रखे गए शो। तो नंबर बाजी लगो है JGS 578 जंग का नंबर लगो है जी। बाकी आ वेख ले अंदर बैटरी सेल्फ स्टार गड्डी है। दूसरी साइड तो जनरेटर वगैरह वेख लिया जी। बिल्कुल ओरिजिनल पई है जी। लोकेशन की गल की जाए तो लोकेशन यदि कोई खुलिया वगैरह नहीं है जी। लोकेशन यदि भाजी खुशाब है जी। देख लो जी सारे कंडीशन यदि गेयर बक्सा तो नजर मार सकते हो जी। हिस्से वगैरह तो नजर मार ले। टायरां ते माड़ी गार्ड ते दूसरे माड़ी गार्ड ते नजर मार सकते हो। दूसरा टायर रिम वेख लिया जी। चंगे पैन टायर ते मालका ना नंबर बाजी तो डिस्क्रिप्शन में मिल वैसे तो डिमांड 6,15,000 रुपया। तो मालका नलवा दगा टाप कर लवे जी। 6,15,000 रुपये डिमांड है। मालका नलवा घटक कर लवे। मालका ना नंबर तो डिस्क्रिप्शन में मिल वैसे लिंक वगैरह वेख सकते हो जी। साड़ी मेहनत चंगी लगे तो वीडियो लाइक कर दी जी, बड़ी मेहरबानी। मिलते हैं किसी और वीडियो च। अल्लाह हाफिज़।